ये देखो बड़ौदा की बारिश, पूरा पानी भरा गया नीचे। कितने सुबह के कुछ 5-6 बजे से बारिश हो रही है, अभी तक रुकी नहीं है। घर में पूरा पानी घुस गया है। देखो कितना ऊंडा है, मेरा पैर कितना नीचे जा रहा है। मेरा पैर कितना इधर तक नीचे जा रहा है। ये पूरा भीगा पार्ट। बोलते बड़ौदा में बारिश कम होती है, लेकिन बड़ौदा की बारिश ऐसी 5 साल बाद हुई है। सामने कंस्ट्रक्शन चालू है, सब लकड़ियाँ यहाँ पे तैर रही है, पूरी चप्पलें तैर रही है सब। भाई देख लो भाई, खतरनाक बड़ौदा से और अभी तो विश्वामित्री के आसपास तो वो क्या मगरमच्छ भी आए हो गए भाई। ये देखो भाई क्या खतरनाक है। पूरा पैर मेरा, घर में खड़ा हूँ मैं। ये देखो घर के अंदर भी पानी।